जब मैं शादी होकर आई तो मेरे पति ने आते ही मेरे देवर को मेरी गोद में देते हुए कहा, आज से तुम ही इसकी माँ हो, क्योंकि मेरी सास नहीं थी। मैंने भी अपने देवर को अपने बेटे की तरह पाल पोस कर बड़ा किया। वह भी मुझे अपनी माँ की तरह सम्मान देता था। हमारी ज़िंदगी हंसी खुशी गुजर रही थी। इनकी एक बड़ी बहन थी जो इन सबसे काफ़ी बड़ी थी। वह जब भी आती उनसे मेरे देवर के द्वारा मुझे सम्मान दिया हुआ बर्दाश्त नहीं होता। उन्हें लगता वह भाभी को क्यों मानता है, सिर्फ मुझे सम्मान देना चाहिए। भाभी माँ थोड़ी हो सकती है, लेकिन हम सब उन्हें बहुत सम्मान देते थे, इसीलिए उनकी इस बात को इग्नोर करते थे। फिर मेरे देवर की शादी पक्की हुई। मुझे तो ऐसा लग रहा था जैसे मेरे पाँव ज़मीन पर नहीं पड़ रहे थे। मैं बहुत खुश थी। शादी में मेरी ननद आई, जैसा कि वह मुझसे थोड़ी नाराज़ रहती थी। शादी की सब रस्म हो रही थी। हमारे यहाँ शादी में एक रस्म होती है, लड़का जब दूल्हा बनता है उसको उसके ससुराल वाले नारियल और एक चांदी का सिक्का देते हैं। इस रस्म को करके जब लड़का उठता है तो सबसे पहले अपनी माँ को पैर छूकर वह सारी सामग्री माँ की गोद में दे देता है। जब मेरे देवर उठे तो मुझे लगा वह मुझे देंगे, क्योंकि मेरी सास तो थी नहीं। लेकिन तभी क्या देखती हूँ कि मेरी ननद कुर्सी पर बैठ गई और बोली, मैं ही इसकी माँ हूँ। मुझे तो यह सुनकर कुछ आश्चर्य नहीं हुआ। मैं चुपचाप साइड में खड़ी हो गई और सोचने लगी। थोड़ी देर पहले एक रस्म जो कि हमारे यहाँ होती है कि पूजा करके एक धागा घर के बुजुर्ग महिला को बांधा जाता है, जिसकी मान्यता यह है कि शादी में कुछ भी बुरा नहीं होगा और अगर कुछ दिक्कत आती है वह बुजुर्ग अपने ऊपर ले लेता है। उस धागे को बांधने की बात हुई। सब ने मेरी ननद से कहा, आप सबसे बड़ी हैं, आप बंधवा लीजिए। तब मेरी ननद ने कहा, नहीं नहीं, मैं क्यों पहनूं, भाभी पहनेगी, क्योंकि माँ होती है, माँ पहनती। लेकिन अब तभी शादी में आई एक बुजुर्ग महिला ने कहा, मेरी ननद से यह हक भाभी का होता है, आप अपना ननद का हक पूरा कीजिए। आपके भाई को आपकी भाभी ने बच्चे की तरह पाल पोस कर बड़ा किया है। सबने हाँ में हाँ मिलाई। फिर मेरे देवर ने वह नारियल मुझे देकर मेरे पैर छू लिए। खुशी से मेरी आंखें भर आईं। दोस्तों, यह कहानी अगर अच्छी लगी हो आपको तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। राधे राधे दोस्तों।